राम राम सभी को। अभी प्रेजेंट समर सीज़न है। समर के गर्मियों के वजह से कईयों बेजुबान जानवर पानी के तलाश में घूमते रहते। तो मेरा आप सबसे विनती है कि आपके घर के ऊपर या आपके घर के गेट के बाहर, वरना आपके एरिया में किधर भी एक झाड़ के नीचे पानी का कुंडा वाटर बॉल प्लेस करो, उसमें पानी भर के लगाओ। वो करने से उनकी प्यास मिटाई ऐसा होता, उनकी जान बचाई ऐसा होता। ये है कि आप सभी लोग आगे आओ। धूप और प्यास सबके लिए एक है। धन्यवाद। राम राम।